शहर कायद कराची में बढ़ती सर्दी के बाद खांसी, नज़ला और जुकाम भी तेजी से फैल रहा है। तिबी माहिरीन के मुताबिक बदलते मौसम के सबब कराची में इन्फ्लुएंजा और ओपीडीज में नज़ला और जुकाम के मरीजों की शरह में तेजी से इजाफा हो रहा है। तिबी माहिरीन का बताना है कि सर्द हवाएं और मौसम की तब्दीली से बच्चे ज्यादा मुतासिर हो रहे हैं। इन्फ्लुएंजा एक से दूसरे शख्स में तेजी से फैलता है। इस मौसम में एक दूसरे का तौलिया इस्तेमाल करने और हाथ मिलाने से गुरेज करें। तिबी माहिरीन का मजीद बताना है कि एहतियात ना करने के बाद इन्फ्लुएंजा में मजीद शिद्दत आ जाती है। इन्फ्लुएंजा से बचाव की वैक्सीन दस्तयाब है। तिबी माहिरीन का आवाम को तजवीज़ करते हुए कहना है कि शहरी इस मौसम में बाजार की चीज़ें खाने से गुरेज करें।